हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको काढ़ा कैसे बनाते हैं वो बताने वाली हूँ। सर्दी में कईयों को जुकाम आदि होता है, बुखार होता है, तो ये मैं काढ़ा का नुस्खा बताऊँगी ना, बताने वाली हूँ। जो सबसे आसान तरीका है मेरा, तो इससे सबका जुकाम है वो ठीक हो सकता है। देखिए, मैंने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें मैं 1 कप पानी लूँगी। एक इसमें पानी को उबाल लूँगी। फिर इसमें मैं काली मिर्च पाऊँगी, जो ये हमारी खांसी के लिए बहुत लाभदायक है और शरीर के लिए भी ये बहुत लाभदायक है। इससे हमारी खांसी को बहुत असर होगा। तो ये हमने इसमें डाल दिया है जितनी। अब हम इसमें 3-4 लौंग डालेंगे, जो हमारी छाती के लिए भी बहुत लाभदायक है और गले के लिए भी बहुत लाभदायक है। इससे हमारा जो है जुकाम है, जो खांसी है, शाम तक असर दिखने लगेगा। तो इसमें ये अजवाइन है, ये सबके घरों में होती है, तो हम इसे भी इसमें डाल देंगे। तो इससे भी ये भी हमारे सेहत के लिए बहुत लाभदायक होती है, छाती के लिए। अब इसको मैं गरम कर लूँगी अच्छी तरह से, इसे उबाल लूँगी। तो इसे मैंने गरम रख दिया है। तो ये भी हमारे लिए बहुत, तीनों चीज़ें सेहत के लिए अच्छी है। अब इसमें अदरक डालूँगी, जो आम ही सभी को घर पर होता है। तो इसमें आधा अदरक डालूँगी। इसे मैं मशीन में कद्दूकस करूँगी। तो ये तभी इसे डालना है। ये जो अदरक है हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और गले के लिए भी अच्छा होता है। तो मैं इसे मशीन से भी इस तरह से डालूँगी। देख सकते हैं आप, इस तरह से ब्रीक से डालकर। और तुलसी के पत्ते आप कहीं से भी लेकर इसमें डाल सकते हैं। तुलसी के पत्ते अपने 4-5 पत्ते इसके डालने हैं, इसमें डाल दें। और ये भी बहुत अच्छे होते हैं हमारी उसके लिए, खांसी के लिए और जुकाम के लिए। तो अब हम इसे अच्छी तरह से रिझा लेंगे और अच्छी तरह से कर लेंगे। तो हम इसमें गुड़ डालेंगे, जो भी काढ़ा होता है कड़वा होता है, तो इससे वो जो काढ़ा है मीठा हो सकता है और बच्चे पी भी सकते हैं। तो इसलिए मैं इसमें मीठा गुड़ डालूँगी, ताकि इसमें कड़वा कोड़ा स्वाद ना आवे, कड़वा स्वाद ना आए। तो इसलिए मैं इसमें डाल दूँगी इसे। देखिए, ये भी गुड़ भी गर्म होता है। तो इसमें मैं इलायची लूँगी, हरी इलायची। तो इसे भी डाल दिए। मैंने 1 कप लिया था, तब तक आधा कप नहीं हो जाता, तब तक इसे उबालना है। देख सकते हैं आप, इसे अच्छी तरह से करना है, तब तक ये आधा कप हो जाता है। देखिए, ये आधे कप अच्छी तरह से हो चुका है और अच्छी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। तो ये काढ़ा जो हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा है, और इसे ठंडा होने रख देंगे हम। तो देख सकते हैं आप, अब हम इसे एक कोली में निकाल लिया हमने, कोली में। तो अब मैं आपको बताऊंगी ये काढ़ा जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये देखिए, इसका रंग कितना अच्छा आया है, चाय पत्ती जैसा है। तो इसमें हम बनाएंगे, जो पियेंगे, फिर 2 टाइम पीना है, सुबह और शाम बनाकर। तो इसमें हमने 2 टाइम पीना है, तो आपकी खांसी को झट राहत मिलेगी और जुकाम को भी। तो चलिए मैं बताती हूँ ये किस तरह से पीना है। अगर बच्चों ने पीना है तो इसे सुबह और शाम को इसको 2 चम्मच दे, 1-1 चम्मच कर। तो अगर बूढ़े बंदे ने पीना हो या सियाने ने पीना हो, तो इसे हम 3-3 चम्मच 3 बारी दें, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसे पीना है। तो एक बार सारा नहीं पीना है, ताकि ये हमारी सेहत के लिए हानिकारक भी हो सकता है। तो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर जरूर बताना। ओके, बाय।